joyful and triumphant. O come, ye, O come, ye to Bethlehem. Come and behold Him, born the King of angels. O come, let us adore Him. O come, let us adore Him. O come, let us adore Him, Christ the Lord. Sing choirs of angels, sing in exaltation, sing all ye citizens of heaven. Glory to God, glory in the highest. O come, let us adore Him. O come, let us adore Him. O come, let us adore Him, Christ the Lord. Born this happy morning, Jesus, to Thee be all glory given. Word of the Father, now in flesh appear. O come, let us adore Him. O come, of peace.
risen with healing in his wings. Mild he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Your glory reign, shining like the day, King of heaven come. All the world awaits the promise of his birth. Hosanna to our God.
joyful and triumphant. O come, ye, O come, ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. O come, let us adore him. O come, let us adore him. O come, let us adore him, Christ the Lord. Of angels sing in exaltation, sing all ye citizens of heaven above. Glory to God. Welcome to TCFC's Christmas celebration. We wish you all a blessed Christmas. आप सबको बड़े दिन की हार्दिक शुभकामनाएं. इस साल क्रिसमस कुछ अलग लग रहा है, नहीं? हाँ, बीते हुए सालों में जब हम क्रिसमस मनाते थे, मुझे याद आ रहा है कि हम जिस प्रकार मिलके केक और चाय पीते थे, उन बातों का मुझे याद आज भी आ रहा है. I miss the choir the most. मिलकर गाने का जो मजा था. Yes, the warmth and fellowship on a cold Christmas morning. But then, this year, everything has been different. Absolutely. It's been so different this year. It's been full of fear, surprises, and even tragedies. Yes, but then one thing has brought us together. That is the promise of God. Exactly. I remember that before the lockdown started, we came to know that God has blessed us with a second baby. And I was so worried, how will everything work out? How will this child even come out safely? But that time God gave me a promise from Isaiah 46:4 that I will bear, I will sustain, and I will carry this child. And that promise kept me throughout this lockdown. Yes, even I remember. Yeah. It is the promise of God that sustained us. Yes. That reminds us, the birth of Christ is also connected to God's promise. God's promise to save mankind from sin. Yes. Wow. That definitely calls for a celebration, doesn't it? हाँ, जरूर. आइए हम मिलकर गायक संघ के साथ इस परमेश्वर के जन्म को गीतों के द्वारा आनंद मनाएं. Shining in the light of your glory.
यीशु मिल गया मुझको, यीशु मिल गया, यीशु मिल गया मुझको, यीशु मिल गया, तो जीवन में सब कुछ मिला, तो जीवन में सब कुछ मिला। मिलके गाएंगे, यीशु मिल गया मुझको, यीशु मिल गया, यीशु मिल गया मुझको, यीशु मिल गया, तो जीवन में सब कुछ मिला, तो जीवन में सब कुछ मिला। भटक रहा था मैं अंधेरी राहों पर, तन्हा अकेला जाता किधर, भटक रहा था मैं अंधेरी राहों पर, तन्हा अकेला जाता किधर, खोजते मुझको यीशु चलाया, खोजते मुझको यीशु चलाया, और जीवन में सब कुछ मिला, और जीवन में सब कुछ मिला। यीशु मिल गया, यीशु मिल गया मुझको, यीशु मिल गया, यीशु मिल गया मुझको, यीशु मिल गया, तो जीवन में सब कुछ मिला है, जीवन में सब कुछ मिला। सूली पर ले लिया पापों को मेरे, जान दे दी बदले जान के मेरे, हालेलुया। सूली पर ले लिया पापों को मेरे, जान दे दी बदले जान के मेरे, तोड़े सारे बंधन आजाद है किया, तोड़े सारे बंधन आजाद है किया, और जीने का मकसद मिला, और जीने का मकसद मिला। यीशु मिल गया, यीशु मिल गया मुझको, यीशु मिल गया, यीशु मिल गया मुझको, यीशु मिल गया, तो जीवन में सब कुछ मिला, तो जीवन में सब कुछ मिला। यीशु मिल गया मुझको, यीशु मिल गया, यीशु मिल गया मुझको, यीशु मिल गया, सब मिलके बोले, यीशु मिल गया मुझको, यीशु मिल गया, हो यीशु मिल गया मुझको, यीशु मिल गया, तोड़े सारे बंधन आजाद है किया, तोड़े सारे बंधन आजाद है किया, और जीने का मकसद मिला, और जीने का मकसद मिला। यीशु मिल गया, यीशु मिल गया मुझको, यीशु मिल गया, यीशु मिल गया मुझको, यीशु मिल गया, तो जीने का मकसद मिला, जीवन में सब कुछ मिला, तो जीवन में सब कुछ मिला, जीवन में, तो जीवन में सब कुछ मिला, ओ जीवन में सब कुछ मिला। हालेलुया। Let every heart prepare.
sing and heaven and heaven and nature sing. We will sing, sing, sing. Joy to the joy in each of our lives. Yes, come to think of it, the fact that we have breath in our lungs is a real gift and blessing from the Lord. Agar is mahamari ne hame kuch sikhaya hai to wo ye hai ki hame har cheez ke liye parmeshwar ka kitna dhanyawad karna hai. Ha, aur usse mujhe yaad aata hai, aaj hamare beech mein Rajesh hai jo apni zindagi ki kahani hame sunayenge. वो एक डॉक्टर है और सीनियर एनालिस्ट के रूप में NDDB के साथ दिल्ली शहर में काम करते हैं. वो दिल्ली में अपनी पत्नी और बेटी के साथ रहते हैं. आइए हम भाई राजेश की जिंदगी से उनकी जीवन की कहानी सुने. जय मसीह की. आप सभी को प्रभु यीशु मसीह के नाम में सलाम. मेरा नाम राजेश रोशन है. मैं पेशे से एक वेटरनरी डॉक्टर हूँ. मैं दिल्ली में एक डेयरी कंसल्टेंट के रूप में कार्य कर रहा हूँ. इस शुभ अवसर पर मैं आप सबके साथ मेरे जीवन में हुए परिवर्तन के बारे में बताना चाहता हूँ. यीशु मसीह को जानने से पहले मैं उनको सिर्फ नाम से जानता था. जब मैं पटना में रहकर मेडिकल एंट्रेंस की तैयारी कर रहा था, उन दिनों मैं सफलता को लेकर काफ़ी परेशान रहता था, या यूँ कहें कि भविष्य को लेकर मैं काफ़ी चिंतित रहता था, काफ़ी परेशान रहता था, छोटी छोटी बातों पर गुस्सा किया करता था.
मैं अपने गांव से 500 किलोमीटर दूर एक पीजी में रहकर तैयारी कर रहा था। वहां मुझे कोई देखने वाला नहीं था। पापा के डेथ के बाद मुझे कोई डांटने वाला नहीं था। मैं काफ़ी अकेलापन महसूस करता था। अपने परिवार में अकेला बेटा होने के नाते मेरी माँ मुझे ज़्यादा कुछ बोलती नहीं थी। मैं इस बात का फ़ायदा उठाता था और उनसे झूठ बोला करता था। धीरे धीरे मुझे तमाम बुरी आदतें लगनी शुरू हो गई, जैसे कि सिगरेट पीना, दारू पीना, पान मसाला खाना इत्यादि, और ये सारी बातें मेरे लिए एक आम सी बात हो गई। उसी दौरान मेरे एक दोस्त ने एक एस्ट्रोलॉजर के बारे में मुझे बताया और कहा कि यदि तुम्हारे भाग्य में कोई ग्रह दोष है तो यह तुम्हें उपाय बता सकता है, क्योंकि मैं उन दिनों काफ़ी परेशान रहता था, चिंतित रहता था और गुस्सा किया करता था। मुझे किसी भी तरीके से इन सब आदतों से छुटकारा चाहिए था, इसलिए मैं एस्ट्रोलॉजर से मिला। उन्होंने मेरी जन्मकुंडली और हाथों की रेखा को देखकर एक पत्थर दिया अंगूठी में डालकर पहनने के लिए। मैं एस्ट्रोलॉजर पर विश्वास करने लगा और जब भी मुझे परेशानियां होती मैं उनसे मिलता। जितनी बार उनसे मिलता उतनी बार वो नई नई पत्थरें मुझे अंगूठी में डालकर पहनने के लिए दिया करते थे। एक समय ऐसा आया कि मेरे हाथ की सारी उंगलियों में अंगूठियाँ आ गई। कोई सफलता के लिए, कोई एक्सीडेंट के लिए, कोई गुस्सा शांत करने के लिए, वगैरह वगैरह। लेकिन इन सब का कोई फ़ायदा हो नहीं रहा था, जिसके कारण मैं और भी टेंशन में रहने लगा। इसी बीच लोगों के कहे अनुसार और अलग अलग जगह के मान्यता के अनुसार मैं वहाँ जाता, लड्डू चढ़ाता, नारियल अगरबत्ती चढ़ाता, पैसे देता, लेकिन स्थितियाँ ज्यों की त्यों बनी हुई थी। उसी दौरान मैं अपने गांव गया हुआ था। एक प्रभु के दास मेरे घर आए, जो कि मेरी मम्मी को पहले से जानते थे। उनसे बातचीत के दौरान उनकी नज़र मेरे उंगलियों पर पड़ी। उन्होंने पूछा, इतनी सारे अंगूठियाँ क्यों डाल रखा? मैंने जिन कारणों से अंगूठियों को पहना था मैंने उनको बता दिया। उन्होंने मुझसे पूछा कि यदि तुम इन अंगूठियों को निकाल दोगे तो क्या होगा? तो मैंने कहा, मैं मर जाऊँगा, मेरा एक्सीडेंट हो जाएगा। उन्होंने मेरी बात को सुना और मुस्कुरा दिए। फिर उन्होंने यीशु मसीह के जन्म, मृत्यु और पुनरुत्थान के बारे में बाइबल से काफ़ी विस्तार से मुझे बताया और फिर उन्होंने पूछा कि क्या तुम विश्वास करते हो? जो यीशु मसीह मृत्यु में से जी उठा, क्या वह तुम्हें भी बचा सकता है? मैंने कहा, हाँ मैं विश्वास करता। तो फिर उन्होंने कहा, तो फिर ये सारी अंगूठियाँ निकालो। मैंने उनकी बात मानकर अपने हाथों से सारी अंगूठियाँ निकाल दिया। कई महीनों के बाद मैंने देखा कि अंगूठियाँ निकालने के बाद जिन परेशानियों का आने का मुझे डर था वह न हुआ और मेरा जीवन अच्छी रीति से बीतने लगा। मैं कम परेशान रहने लगा, मुझे गुस्सा आना बंद हो गया। इसी दौरान मुझे इंट्रेंस एग्जाम में सफलता मिली और मैं कॉलेज में वेटरनरी साइंस की पढ़ाई करने के लिए चला गया। वहाँ पर मैंने कई नए दोस्त बनाए और उन दोस्तों की संगति में मैं और भी अधिक सिगरेट्स, शराब और पान मसाला खाना शुरू कर दिया। सैटरडे हमारा शराब पीने का दिन फिक्स होता था, जो काफ़ी लंबा चलता था। हमारे पीने का कोई लिमिटेशन नहीं था। हम रात बैठते और सुबह तक पीते जाते थे। एक समय ऐसा आया कि मैं काफ़ी अधिक शराब पीने लगा, मैं चेन स्मोकर हो गया और मुझे महसूस होता था कि मेरे शरीर में काफ़ी भारीपन है, एक बोझ सा है। एक सैटरडे नाइट को मैं अपने दोस्तों के साथ पीने बैठा और जब मेरी आंखें खुली तो मुझे मालूम हुआ कि वो मंडे है। मैं यह सुनकर काफ़ी डर गया। मैं ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं मरकर जिंदा हुआ हूँ और मुझे बहुत ही दुख महसूस हो रहा था कि जिन दोस्तों के साथ मैं सिगरेट पीता हूँ, शराब पीता हूँ, वो मुझे देखने तक नहीं आए। मैं एक दिन रात पूरा सोता रहा। मैंने उसी समय निर्णय लिया कि मैं उन दोस्तों के साथ नहीं रहूँगा और शराब और सिगरेट को हाथ नहीं लगाऊंगा। मैं रोते रोते अपने बेड पर ही प्रभु यीशु मसीह से प्रार्थना करना स्टार्ट किया और उसमें मुझे एक अंदर से शर्म सी महसूस हो रही थी कि मैं इतना शराब पीता हूँ, इतना सिगरेट पीता हूँ, मैं यीशु मसीह से क्या मांगूँ।
बीच बीच में जब मुझे समय मिलता मैं बाइबल पढ़ता और प्रार्थना करता था। जब मैं बाइबल पढ़ता था मुझे समझ में नहीं आता था, लेकिन हाँ जब मैं पढ़ता था तो मुझे महसूस होता था कि कोई मुझसे बातें कर रहा है। उसी वर्ष पटना में एक प्रार्थना सभा का आयोजन हुआ था जो 3 दिनों का था। उस प्रार्थना सभा में मुझे जाना नहीं था, मेरी मम्मी को जाना था। क्योंकि मेरी मम्मी को जाना था इसलिए मैं उनको हर दिन प्रार्थना सभा में लेकर जाता, इधर उधर समय बिताता, फिर शाम में उनको वापस लेकर चला आता। 2 दिन ऐसा ही बीतता रहा। तीसरे दिन प्रभु के दास जो वहाँ पर प्रचार कर रहे थे वो मती रचित सुसमाचार अध्याय 7 उसका 7वां वचन जिसमें यूं लिखा है, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो तो तुम पाओगे, खटखटाओगे तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा। इस वचन को लेकर वह लोगों को प्रोत्साहित कर रहे थे कि यीशु मसीह ही जिंदा परमेश्वर है, उनको हमारे आपके और सारे जगत के पापों के लिए क्रूस पर चढ़ा दिया गया। यदि आप में से कोई भी परेशान है, किसी भी बीमारी से गुजर रहे हैं, कोई बोझ हो, कोई तकलीफें हैं, तो प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करें, मांगें, वो आपको छुटकारा देगा। यह मेरे जीवन में दूसरी बार था जब कोई यीशु मसीह के बारे में बता रहा था, और जब मैं दूर से इस आवाज़ को सुन रहा था तो मुझे ऐसा लग रहा था कि वो मुझे ही बोल रहे हैं और उनकी आवाज़ मेरे कानों में चुभ रही थी। मैंने सोचा मेरे जीवन में ऐसी क्या बोझ है या ऐसी क्या तकलीफें हैं जो मैं यीशु मसीह से मांग सकता हूँ। अचानक से मुझे याद आया कि मैं इतना शराब पीता हूँ, इतना सिगरेट पीता हूँ, इससे बड़ा बोझ और क्या हो सकता है। मैंने उसी समय यीशु मसीह से कहा, यदि तू जिंदा परमेश्वर है तो मेरे जीवन में जो ये शराब सिगरेट पीने की बुरी लत है इसको आप ले ले, इससे मुझे आज़ाद कर दे। और मैंने प्रभु के दास के साथ साथ प्रार्थना करना शुरू किया। कुछ देर के बाद मुझे एहसास हुआ कि बर्फ़ से भी ठंडा बादल मेरे सर के ऊपर आके ठहर गया है, और मैं प्रार्थना कर रहा था और अचानक से मुझे ऐसा एहसास होना स्टार्ट हुआ कि मेरे पेट के अंदर से गैस के रूप में कुछ बाहर निकलना चाह रहा है, और मैं रोकने की कोशिश कर रहा था, वो रुक नहीं रहा था, वो बाहर आने की बार बार कोशिश कर रहा था। और एक समय ऐसा हुआ कि मेरा मुंह इस तरह से खुल गया और स्वतः वो गैस मेरे पेट के से बाहर आना शुरू हुआ, और ये क्रमशः 5 से 10 मिनट तक चलता रहा। और जब मेरी चेतना वापस आई तो मैं बहुत रो रहा था और मेरे शरीर में काफ़ी हल्का महसूस हो रहा था। मुझे ऐसा लग रहा था, मुझे ऐसा अनुभव हो रहा था कि मेरे शरीर से कई किलो का भार हटा दिया गया हो। मैं उस दिन से यीशु मसीह पर और अधिक विश्वास करने लगा, और उसके बाद मुझे कभी भी सिगरेट शराब पीने की कभी इच्छा नहीं हुई, और पटना में ही मैं मसीह संगति में आगे बढ़ने लगा। अंत में मैं आप लोगों से इतना ही कहना चाहूँगा कि आप लोग जितने भी मुझे सुन रहे हैं, आप में से यदि कोई मेरे जैसी स्थिति से गुजर रहे हैं तो आप लोग यीशु मसीह पर विश्वास करें। जो अनुभव मैंने प्राप्त किया है वही अनुभव आप भी प्राप्त कर सकते हैं। परमेश्वर आप सबको आशीष दे। धन्यवाद। सो मेनी रीजंस टू थैंक गॉड फॉर। थैंक यू राजेश फॉर शेयरिंग योर टेस्टिमनी विद अस। यस, नॉट ओनली राजेश, वी ऑल हैव एक्सपीरियंस गॉड एंड हिज मर्सी इन दिस पास्ट ईयर। हम सब ने इस बीते साल में परमेश्वर को और परमेश्वर के अनुग्रह को महसूस किया है। आइए कुछ क्षण हम मिलकर परिवार समेत हाथों को पकड़कर परमेश्वर को धन्यवाद दें। What we were discussing earlier, many times God seems silent on his promises. Take Christmas for example.
God promised that he would send a savior, but it took 400 years. But still, he was true to his promise. So clearly, God's delay doesn't mean that God has forgotten his promises. Yes, like we see in the Bible, we often forget our promises made to God. But God never forgets his promises. हम अक्सर हमारे किए हुए वायदों को भूल जाते हैं, परंतु परमेश्वर अपने वायदों को कभी नहीं भूलता. God is always faithful. परमेश्वर अपने वायदों के प्रति विश्वास योग्य है. Come, let us look at the life of our friend Ajay, who also learns about the promises of God. आइए हम हमारे दोस्त अजय के जिंदगी से एक शॉर्ट फिल्म के द्वारा परमेश्वर के वायदे के बारे में सीखें. ऐसे मानो की तरह खड़े हो यार तुम्हारी. बट अभी कौन? चेक तो कर ले एक बार. सात साल पहले जब मैंने अपना बिजनेस शुरू किया था, मुझे अपने और अपने परिवार के भविष्य के बारे में कुछ नहीं मालूम था. इन सात सालों में हमें कई मुश्किलें आईं, जैसे पैसों की कमी, क्लाइंट्स की गाली, इन्वेस्टर्स जिन्होंने बीच में ही हमें हमारा साथ देना छोड़ दिया. कई बार तो ये नहीं मालूम होता था कि अगले टर्म की फीस कहाँ से लाएं. पर दोस्तों, मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि चाहे जितनी भी मुश्किलें क्यों ना हो, परमेश्वर आपका और मेरा साथ नहीं छोड़ता. उन्होंने इस मुश्किल समय में मुझे और मेरे परिवार को ये दिलासा दिया कि इन सब के बीच में परमेश्वर हमारे साथ है. जैसे इब्रानियों की किताब 13:5 में ये लिखा है कि पैसा ये सब हमारा साथ छोड़ जाएगा, लेकिन परमेश्वर एक है जो हमारा साथ नहीं छोड़ता. आज 7 साल बाद परमेश्वर के अनुग्रह से हम लोग, मेरा बिजनेस अच्छा चल रहा है और हम लोग भी सही सलामत हैं परमेश्वर के अनुग्रह से. इसलिए मैं आपको भी यही आज इनकरेज करना चाहूँगा कि आप भी, चाहे अपनी ज़िंदगी की जो भी मुश्किल परिस्थिति में क्यों ना जा रहे हों, आप भी इस परमेश्वर पे अपना विश्वास ना छोड़िएगा. यही मैं आपको आज याद दिलाना चाहूँगा. धन्यवाद. And that was a good message. Yeah, cool. Thanks. Hi. Hey. भाई, आपकी गवाही ने मेरी आंखें खोल दी. आपको पता नहीं कितना इम्पोर्टेंट है मेरे लिए. What a testimony, bro. I mean, seriously? आंसू आ गए यार मेरे तो. Praise God. Yeah. Saturday evening, my place. You remember, right? Was a pleasure to meet you. Sit. I don't even know how to thank you enough. Last year it has been very difficult to keep the company afloat, but now that you're taking 30% of our share, thank you so much. अरे यार तू इधर आ यार. इधर. अरे चल पैंट.
दोस्त है मेरा यार, देख अगर इस सिचुएशन में मैं तेरी मदद नहीं करूँगा तो कौन करेगा? देख अभी तू जिस सिचुएशन से जा रहा है मुझे पता है उसमें कैसा फील हो रहा होगा। तो चल ये ऑफिस वगैरह की बातें छोड़, मुझे बता घर में सब कैसे हैं, क्या प्लान्स है तेरे इस ईयर के लिए? सर वो बड़े टाइम से हम रेंटेड घर में रह रहे हैं, तो रिया भी कह रही है कि लेट्स मूव टू आवर ओन हाउस, सो आई थिंकिंग विल डू दैट एंड आई थिंक विद द कैपिटल दैट यू आर जस्ट इन्वेस्टिंग इनटू आवर कंपनी उससे आई थिंक वी कैन अफोर्ड इट। थैंक यू, आई एम ग्लैड टू हियर दैट, आई एम सो हैप्पी फॉर यू ऑल। थैंक यू। अच्छा मुझे बुलाना मत भूलना अपने घर पे ना। अरे सर ऑफ कोर्स फॉर द हाउस वार्मिंग ब्रिंग योर फैमिली एज़ वेल। श्योर श्योर। थैंक यू। अच्छा तुमने ये कोरोना के बारे में सुना है कुछ? कुछ नया वायरस चाइना से यहाँ पे भी शायद फैलना शुरू हो चुका है, अपने बिजनेस को तो अफेक्ट नहीं करेगा? नहीं, आई डोंट थिंक इट्स अ प्रॉब्लम सर, ज़िका भी तो था ना पहले, तो वो इट्स आई थिंक इट्स जस्ट पार्ट ऑफ मीडिया एंड गवर्नमेंट्स का पब्लिक को डराने का तरीका है। आई डोंट थिंक वी नीड टू वरी अबाउट दैट, आई थिंक इट शुड बी ओके। होमवर्क हो गया तुम दोनों का? नहीं हो गया? तुम दोनों को कुछ पढ़ना नहीं होता क्या? हर समय टीवी के सामने। ऑलरेडी तुम दोनों के मार्क्स कम है, मुझे रिमोट दो। मुझे पापा को नहीं आना होता कभी भी पीटी में, मुझे ही सारे टीचर से सुनना पड़ता। Now both of you stop fighting, understood? अरे दोनों चुप हो जाओ यार, once in a while try to study something। कभी मतलब ये जो किताबें हैं आपकी शेल्फ पे रखने के लिए थोड़ी है। What is this? Both of you go to your room right now. Go. अजय, I'm seriously done with this too. हर दिन का सीन है यार इनका। Let's talk about something else. Hey, next month, mom and dad's, right? It's been such a long time. I think you've also not met them, your parents, for quite a long time, right? Right. बहुत time हो गया उनसे मिले। Yeah. I'm seriously excited for this trip. Okay. By the way, I heard this some corona covid thing spreading in China. I saw that news in WhatsApp, and I also heard it is spreading in Delhi and other parts of India. मतलब do we be able to go? I don't worry, I mean this is all news, media log nikalte rehte hain, it's all propaganda, it's not real stuff. See Ajay, main nahi chahti ki kisi bhi reason ki wajah se ye trip kharab ho. I understand, nothing will happen, don't worry. See Delhi ka air matlab cobra ke zeher se zyada to idhar air polluted hai. Nothing's gonna happen, don't worry, nothing's gonna happen to people, it's all media propaganda and don't worry. I think I told this to somebody else as well, but there's nothing to worry about, everything will be okay. Yeah. I hope so. Yeah, I think. Yeah, I need to take this call. Hello? Haan, Amit. Are kaise bhai? Are yaar, are thanks for the dinner. Yeah. It was amazing. The food was so good. Say thanks to Priya as well, na? Haan, nahi, aisa. Cool yaar. It was really good. Thanks. Yeah. क्या क्या बात कर रहे हैं? व्हाट, शाम को कोविड हो गया? अरे ओहो, ओह अच्छा, थैंक्स फॉर टेलिंग यार। हाँ नहीं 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 नहीं, अरे उसका तो चेहरा भी याद नहीं मुझे यार, वो कैसा दिखता है ये भी नहीं याद मुझे तो। बहुत टाइम हो गया उससे मिलके। नहीं नहीं, आई हैव नॉट मेट हिम इन, नहीं नहीं चल। हाँ अच्छा चल भाई, यू टेक केयर देन। हाँ ऑल राइट टेक केयर, बाय बाय। मैं तेरे से बाद में बात करता हूँ। हाँ टेक केयर, बाय बाय। ओके बाय बाय बाय। रिया रिया यार, एक बात बताओ, क्या क्यों चिल्ला रही हो? एक बात बताओ यार, हम श्याम के घर दो हफ्ते पहले गए थे, इसी हफ्ते तो गए थे, क्यों क्या हो गया? अजय क्या हो गया, मुझे कुछ बताओगे? यार शाम को कोविड हो गया। क्या? यार
Yeah, seriously. थर्मोमीटर लेकर आती हूँ, जाओ। रिया, रिया, रिया। रिया। ईशा, ईशा, सही से बैठो। रिया। प्लीज। रिया आप पैनिक मत करो। ईशा का तो टेम्परेचर थोड़ा हाई है। रिया डोंट वरी, डोंट पैनिक सो मच। अजी प्लीज चुप हो जाओ, मैं कैसे पैनिक ना करूं? अरे नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर इज 98.6। नॉर्मल नहीं है। आई थोड़ा सा ज्यादा है, उससे ज्यादा कुछ कुछ हो गया तो। अरे नहीं, डोंट वरी। अच्छा डोंट। These last 2 weeks have been कितना stressful ना? मतलब बच्चों का cold and cough और एक एक खांसता है तो वहाँ खिड़की पे आके लोग खड़े हो जाते हैं यार। इस सरकार को ये स्टिकर लगाने की क्या जरूरत है इसके लिए? So अरे but it's over ना, now why to worry about it? और ये neighbours भी कैसे कैसे treat करने लग गए यार हम लोगों को? क्या अछूत है यहाँ पे? I'm not even sure अब ये business का क्या होने वाला है, पता है? This अगर गवर्नमेंट imposes लाइक द फुल लॉकडाउन थिंग दैट दे वर टॉकिंग अबाउट, आई डोंट नो हाउ आई एम गोना सस्टेन। ओके अजय, जस्ट डोंट वरी, सी जस्ट सी कंट्रीज लाइक कनाडा, देयर गवर्नमेंट इज अलाउइंग द कंपनीज टू फंक्शन ना। इवन कनाडा के गवर्नमेंट तो एम्प्लॉइज को एक्स्ट्रा सपोर्ट भी दे रहे हैं यार। स्टिल यार, आई रियली थिंक आवर गवर्नमेंट विल डू समथिंग। अच्छा डोंट वरी, लेट्स सी न्यूज, देखते क्या और दर्शकों, जैसे कि आपने सुना है, द कंट्री हैज इश्यूड अ स्टेट ऑफ इमरजेंसी। अगले 2 हफ्ते तक पूरा भारत बंद रहेगा ताकि ये कोविड बीमारी कम से कम फैले। जैसे कि हमारे प्रधानमंत्री ने कहा है, अगले 1 महीने तक पूरा आईटी कंपनीज बिजनेसेस बंद रहेंगे एक्सेप्ट गवर्नमेंट कंपनीज। इसीलिए सब अपने घरों में रहिए और सिर्फ जरूरी काम के लिए बाहर निकले। हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात, आज शाम 5 बजे सब अपने अपने घरों की खिड़कियां और बालकनीज में जाए और ताली बजाए उस डॉक्टर्स और नर्सेस के लिए जो हमारे लिए कोविड के अगेंस्ट जंग लड़ रहे हैं, बिकॉज दे आर स्टैंडिंग बिटवीन दिस पैंडेमिक एंड अस। इसी बात पे एक छोटा सा ब्रेक लेते, लौटने पे देखेंगे क्या तैमूर अली खान क्या करण जौहर के बच्चों के साथ खेलना चाहता है। बने रहिए एबीसी न्यूज। हेलो, हो गया कनाडा? मैं कॉल करूं लोगों को? Hello? Hey sir, how are you doing? Hey, hello, how are you? It's such a long time, man. It's been disappointing. There's been a lot of disappointment all through. Yeah, I'm just struggling to keep the company afloat. We're just so thankful that you're on board. Yaar, usi ke bare mein baat karna tha. Acha, dekh, pata nahi main kaise kahun, but I have to cancel our deal, man. What? What? No, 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 no. What happened? देख, मैंने अपने आधे employees को उनको jobs से निकाल दिया और जो आधे बचे हैं वो अपनी आधी salary से खुश नहीं हैं। और देख, मेरे पास बहुत work pressure है तो please understand my situation. See, I have a family to support. I've just made a down payment and it's gonna be so difficult. Please understand my situation. यार, मेरी भी family है, मुझे भी अपनी company को बनाए रखना है. देख, वैसे भी इस डील से 1-2 साल तक तो मेरी कंपनी को कोई फायदा नहीं होगा, सो व्हाट्स द पॉइंट? सो अंडरस्टैंड माय सिचुएशन मैन। अच्छा चल, मैं बाद में बात करता हूँ, चल बाय।
मैम ये रोलिंग तुझे बार बार रोल करने के लिए कौन बोलता है? वेलकम टू एबीसी न्यूज। आज का मुख्य समाचार, प्रधानमंत्री ने कहा है लॉकडाउन अगले 2 महीने के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है, इसीलिए सब लोग अपने घरों पे रहिए और कहीं मत जाइए। जैसे कि प्रधानमंत्री ने कहा है, हमें हम सबको एक आत्मनिर्भर भारत बनना है और इस कोविड बीमारी को सर्वनाश करना है, इसीलिए घर पे रहिए और सेफ रहिए। इसी बात पे लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक और लौटने में देखेंगे क्या कर रही है आजकल रिया चक्रवर्ती। बने रहिए एबीसी न्यूज। हाय मम्मी, हाय पापा, सुनाई दे रहा है आपको मेरी आवाज? सुनाई दे रहा है बेटा। हाँ हाँ पापा, मुझे सुनाई दे रहा है। मुझे सुनाई दे रहा है आपको? सुनाई दे रहा है? हेलो हेलो बेटा। हाँ पापा, मुझे सुनाई दे रहा है आपको? सुनाई दे रहा है मेरी आवाज? हेलो, सुनाई नहीं दे रहा है। अरे चिल्लाना बंद करो, दे कैन हियर अस प्रॉपर्ली, बैठ जाओ। हेलो बेटा, कैसे हो? बच्चे कहाँ हैं? मैं ठीक हूँ माँ। एक्चुअली बच्चों का ऑनलाइन क्लासेस चल रहा है ना, तो वो घर में रूम में बैठकर क्लास ले रहे हैं, इसलिए वो यहाँ नहीं है अभी फिलहाल। अच्छा ये बताओ, अजय कैसे है? उसका बिजनेस तो ठीक चल रहा है ना बेटा? हाँ पापा, ठीक ही चल रहा है और हम सब यहाँ खुशी है। बाय द वे मम्मी, आप ठीक हो ना? मुझे आप थोड़ी सी टायर्ड लग रही हो। अरे हाँ बेटा, टेंशन मत लो, थोड़ा सा घुटनों में दर्द है 2-3 हफ्तों से, ठीक हो जाएगा। नींद भी नहीं आई थी, शायद अच्छे से एक दिन नींद आ जाएगी तो सब ठीक हो जाएगा। तुम फिक्र मत करो, सब ठीक हो जाएगा। एक मिनट, 2-3 हफ्ते? मम्मी फिर आप हॉस्पिटल क्यों नहीं गई? 2-3 हफ्तों से आपको दर्द हो रहा है, विच मीन्स कुछ सीरियस भी हो सकता है। अरे बेटा क्या बताए, यहाँ पर हॉस्पिटल में प्रॉब्लम है, ये कोविड वाले वालों को ही देख रहे हैं आजकल। अरे और हमें तो मौका ही नहीं मिल रहा, और वैसे भी मेरे जो आंख में ना थोड़ा प्रॉब्लम सा हो रहा है, देखने में थोड़ी तकलीफ है। फिलहाल मैं इन चश्मों से मैनेज कर तो रहा हूँ, लेकिन मेरे को एक याद दिलाना, जब लॉकडाउन खत्म होगा तो मेरे को याद दिलाना, जाके चेकअप कराना है आंखों का। डोंट वरी पापा, मैं भी आपको याद दिला दूंगी। और ये बात सही है, अभी हॉस्पिटल जाना सही नहीं होगा, बहुत रिस्की है। आई अंडरस्टैंड दैट। वैसे रिया तुम आ रहे हो ना अगले हफ्ते, फिर क्यों चिंता कर रहे हो? मम्मी प्लान वही था, बट हम वहाँ नहीं आ पाएंगे, गवर्नमेंट ने यहाँ लॉकडाउन एक्सटेंड कर दिया है, सो हम ट्रैवल नहीं कर पाएंगे। आई एम रियली सॉरी। सॉरी पता नहीं कि क्या बात है बेटा, ये तो कोई बात नहीं, टाइम्स ही ऐसे हैं, हम क्या करें। या बेटे तुम फिक्र मत करो, ये सब ठीक हो ही जाएगा। पापा और मैं यहाँ पे खुश हैं, जब सब ठीक हो जाएगा कोविड तो हम तुम्हारे यहाँ आ जाएंगे। ये सब तो चलता ही रहता है, गॉड है ना हमारे साथ, तुम फिक्र मत करो, ठीक है? या होप सो मम्मी पापा। अच्छा ठीक है पापा मम्मी, मैं आपको शाम को बुलाती हूँ, तब तक बच्चे भी आ जाएंगे, अजय भी आ जाएंगे, फिर आप उन सब से मिल भी लेना। ओके चलो, बाय मम्मी, बाय पापा। Hey Riya, I heard what happened to your parents. They're strong, and I think they've got good neighbors, and they've got a lot of support. Don't worry. Things will be all right. And as soon as the lockdown is over, first thing we do, we'll go to their place. What do you say? I don't know, Ajay. Just a little. I know. Just want them to stay safe. It's natural, and you know what we should do? To take our mind off these things, we should call Amit and Priya. You know, lockdown ka ye mood bhi hat jayega, and if we can go to their house, even better. You know, bahut mood halka ho jayega. I think that's the best thing. What do you say? I think it's a good plan. Yeah? But ek baar tum confirm kar lo pehle. Yeah, awesome. Yeah, I'll do that. Give him a call. Hello? It's ringing. Hey, Amit bro. Hey, kaisa hai yaar? Hey Ajay man, I'm doing good. How about you? Arey yaar, bahut time se nahi mile yaar.
हाँ यार, काफी टाइम तो हो गया है मिले हुए, घर बैठे बैठे मतलब परेशानी हो गई यार। ए, कुछ सीन करते हैं यार, मतलब रिया भी बोल रही थी घर पे बहुत ही लॉकडाउन वाला बहुत डिप्रेसिंग सा मूड हो गया यार। It'll be awesome if we could just meet and you know have some fun like our good old days. See, nah. Yaar, wo Priyana is a little unwell, so thoda khasi bhi ho raha hai, cough bhi hai usko, aur thoda vomiting bhi ho raha hai. So I think it wouldn't be advisable if you guys come over this time. Why don't we have you over next time? Maybe we can have another plan. Okay. Sure. Bhai, you take care. Don't worry. Yeah, of course we can meet later. That's okay. When we get together, yeah. Sure. You take good care of her. All right, bro. All right. Not a problem. Bye bye. Ajay, Priya ko kya hai? Tum kya bol rahe the? Amit keh raha tha ki wo thoda cold cough or vomiting hai. Cold cough or vomiting. Yeah. I mean, seriously. So that's what he said, yeah. क्या हो गया? अच्छा, you know what? मैंने आज सुबह ही प्रिया से बात की थी. Okay. और सुबह के टाइम वो मुझसे इतने हंस कर बात कर रही थी. Definitely she didn't show any sign of having cold or cough. अचानक से उसे cold or cough हो गया. कुछ बोला कितने दिनों से हो रहा है? Why would they lie to us, यार? मुझे कुछ तो ऑफ लग रहा है यार. I really don't know. मुझे कुछ तो ऑफ लग रहा है. Hey, do you think like they would do this to us? I mean, nahin yaar. No, but they are friends. They're like family. They're church. Aren't they the ones who are supposed to be supporting us? Supposed to be helping us? You know, being there with us and you know, aisa thodi hai yaar. I'm just so upsetting. Why would they do this? Matlab, yeah, that's now that I come to think of it, nobody from church even has called once. Abhi tak pata hai. Okay, Ajay. But अभी कोविड का सीन चल रहा है हर जगह, राइट? तो डू यू रियली थिंक दे वुड बी इनवाइटिंग अस और इवन कमिंग टू आवर प्लेस? जस्ट थिंक. नहीं, बट स्टिल यार, देर लाइक देर आर फ्रेंड्स, देर आर फैमिली, लाइक एंड देर ऑल्सो बिलीवर्स, राइट? ओके, जस्ट बिकॉज दे आर बिलीवर्स डजंट हाइड द फैक्ट दैट दे आर ऑल्सो ह्यूमन बींग्स who might be going through the same type of problems and fears that we are also facing. Can we even blame them for that? मुझे लगता है अभी सब लोग अपने आप को सेफ रखना चाहते हैं. So Ajay, we cannot really do anything but to face the reality of it. This is very upsetting. Are you seeing what's happening in my life, God? It's a mess. क्या सिखाना चाहते हो आप मुझे यार? No, so frustrating. I've tried to be a good Christian. I've given my tithes. I've been a good person. I've conducted cell meetings. But like, this is all I've dreamt of. You're taking it all away from me. ये सपने सारे छीन रहे हो यार आप मुझसे. Lord, are you even listening to me, God? I must be crazy to put my trust on you. Kya fayda hai yaar? What's the point? चर्च का उसका दोस्त. अच्छा,
आइए आइए आइए। आइए आइए। तुमने नाम क्या बताया अपना? सॉरी मैं बताना भूल गया, मेरा नाम रोहित है। अच्छा, काफी अच्छा घर है भैया आपका। हमारा नहीं है, रेंट पे हैं हम। तो क्या हो गया, फ्री में थोड़ी ना रह रहे हो, मेरा घर तो इस हॉल तक का भी नहीं होगा। बताइए कैसे आना हुआ आपका यहाँ? हाँ सॉरी, पता है कि लॉकडाउन चल रहा है, पर कुछ दिनों पहले आपका जो चेहरा है मेरे मन में आ रहा था, मैंने सोचा आपसे मिलके हालचाल पूछ ही लूँ। हम इससे पहले मिले हैं कभी? हाँ भैया, हम करीबन 9 महीने पहले मिले थे, ज़्यादा देर बात नहीं हो पाई थी, पर वो दिन मुझे याद है, मैं उसे भूल नहीं सकता, आपकी गवाही ने मेरा मन बदल दिया था। अच्छा अच्छा, अब थोड़ा सा याद आ रहा है। आप भैया वैसे कैसे हो, बड़े दुखी दुखी लग रहे हो। अरे कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। वैसे पिछले 8 महीने से ना सब कुछ मुश्किल सा चल रहा है, थोड़ा बहुत दिक्कतें आ रही हैं। पहले दोनों बच्चे बीमार हो गए, बच्चे ठीक हुए तो हम लोग बीमार हो गए, हम लोग ठीक हुए हमारे पेरेंट्स भी थोड़े बुजुर्ग हैं तो कमज़ोर हैं, उनके पास जाने का प्लान था वो सारा कैंसिल हो गया, तो वो अलग टेंशन उसकी खाती है। चर्च वालों से भी पहले जैसे बात नहीं हो पाती, ऐसा लग रहा है थोड़ी दूरी सी बन गई है, थोड़ा अजीब हो गया है सब कुछ। हाँ मैं तो बोलते ही चले जा रहा हूँ, आप बताइए आपका लॉकडाउन कैसे था? हाँ भैया, पिछले 8-9 महीने मुश्किल से गया, कैसे ना कैसे करके हमने निकाला। स्टार्टिंग में जॉब निकल गई, बच्चों के क्लास ऑनलाइन शुरू हो गए थे, उसका फी कैसे भरूँ समझ नहीं आ रहा था, घर का सामान मुश्किल से ही मिल रहा था, और उसके ऊपर से घर का रेंट भी। इसी फिलहाल में 2 महीने पहले मेरी माँ कोविड के कारण गुजर गई। इट्स ओके भैया, हम वापस वहाँ पर जा भी नहीं पाए फ्यूनरल अटेंड करने के लिए, लॉकडाउन था ना। मेरा भाई, मेरे छोटे भाई ने उसने सब कुछ संभाला उधर, पर सब कुछ ठीक है भैया, आई फील इट्स ऑल गॉड्स प्लान, गॉड के कंट्रोल में है सब कुछ, मुझे विश्वास है यीशु मसीह सब कुछ ठीक कर देंगे। इतने ऑप्टिमिस्टिक और इतने स्ट्रांग कैसे रहे? देखो भैया, मैं तो एक्चुअली नास्तिक ही था। नास्तिक? क्या बात कर। जी हाँ, मेरा दोस्त स्टीव मुझे चर्च में इनवाइट किया, मैं सोचा चले जाते हैं, क्या ही जाएगा। वहाँ आप टेस्टिमनी दे रहे थे कि कैसे आपके कठिन समय में परमेश्वर ने आपका साथ नहीं छोड़ा, मैं सोचने लगा ये कैसा परमेश्वर है, मैं इसीलिए आपके पास और जानने के लिए आया। अरे अब तो मुझे बुरा लग रहा है, उस दिन पता नहीं क्यों आपसे बात नहीं हो पाई थी किसी कारण, उसके बाद लॉकडाउन भी शुरू हो गया। बिल्कुल, चर्च भी बंद हो गया, और लेकिन एक ये बात थी कि 8-9 महीने तक आपकी जो कही भी बातें थी मेरे मन में गूंजती रही, कि परमेश्वर हमसे बहुत प्रेम करता है एक पिता की तरह। मैंने और पढ़ा और जाना कि परमेश्वर ने अपने बेटे को मनुष्य रूप में भेजा मेरे लिए, जान देने के लिए, हमारे पापों के लिए। सही कह रहे हैं आप,
तो आप ये पूरे लॉकडाउन में आप ये वाला सच जो है वो थामे रहे क्या? हाँ बिल्कुल, ये बहुत मुश्किल समय रहा, लेकिन ये भरोसा कि परमेश्वर इस समय में कभी नहीं छोड़ सकता, कठिन समय में मतलब, तो ये भरोसा बढ़ता ही चला गया। मेरा पूरा परिवार रोड पे आ जाता अगर ये भरोसा नहीं रहता तो। क्या बताऊं भाई, आज आपने जो बोला है ना, इससे मेरा भी विश्वास बढ़ गया। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। बहुत अच्छा, मैं मतलब सुन के बहुत खुशी हो रही है। थैंक यू भैया, मैं आपको बहुत दिनों से थैंक यू कहना चाहता था आपके उस टेस्टिमनी के वजह से, और ये भी कि कल से मैं एक नया जॉब शुरुआत कर रहा हूँ। अरे क्या बात है, कंग्रेचुलेशंस। थैंक यू, बहुत बढ़िया, एक परमानेंट पोजीशन है। वाओ, और बहुत सही, बहुत सही। याद आया, ये गिफ्ट है आपके लिए। अरे इसकी क्या जरूरत थी, थैंक यू फिर भी, थैंक यू सो मच। ओके मैं चलता हूँ, मैं थोड़ा लेट हो रहा हूँ, फिर कभी मिलते हैं शायद चर्च के बाद। बिल्कुल चर्च में शायद जब खुलेगा तो। थैंक यू सो मच, यस धन्यवाद। अजय कौन था ये, क्या स्टीव का दोस्त कुछ बोल रहा था, और ये क्या देखे गया तुम्हें? कोई देख रहा हूँ। अरे पापा इसमें तो कुछ भी नहीं है। अरे गुड्डू टर्न करना, इसमें कुछ लिखा है। ओ अरे पापा आप क्यों हंस रही हो? कुछ नहीं बेटा। रिया तुमने पूछा था ना कि ये कौन है, मुझे लग रहा है परमेश्वर ने ही इस आदमी को भेजा हमारे लिए कि हमको याद दिलाए कि पैसा दोस्त ये सब टेम्पररी है और परमेश्वर उसका वचन ही परमानेंट है। अच्छा मुझे ऐसा लगता है प्रभु हमें कभी नहीं भूला था ना, हम ही भूल गए प्रभु को इस पूरे समय में। We were so wrong यार। We were wrong। I think ये जो हम टेंशन ले रहे थे ना पैसे के बारे में, घर के बारे में, शायद जरूरत नहीं है इस चीज की, वो संभाल लेंगे। Yeah, you know what? I think we should really from today onwards we should refocus, we should change our priorities and we should give God and His commandments the respect that He deserves. What do you say? I think you're right. Yeah. This will also look nice here. Yeah, true. It's cool. Papa, do you want to sing and pray today? Yeah, I think that's a good idea. Come. Do you know the song, Senaon Ka Yehova? Have you heard about that song? Yeah? Let's sing that. समुद्र को जिसने दो भागा, जंगल में मार्ग निकाला, याद को करता है पूरा, वो यहोवा हमारे संग संग है। सेनाओं का यहोवा हमारे संग संग है, याकूब का परमेश्वर हमारा ऊंचा गढ़ है। सेनाओं का यहोवा हमारे संग संग है, याकूब का परमेश्वर हमारा ऊंचा गढ़ है। We live in a time when lot of people are throwing jumlas upon innocent people. और हम एक ऐसे समय में जीते हैं जब बहुत से लोग जुमले फेंकते हैं लोगों के ऊपर। What is a jumla? और जुमला क्या है? Jumla is actually a idiomatic expression which means fake promises. और जुमला एक ऐसा शब्द है जो इस्तेमाल किया जाता है जिसका मतलब है कि कोई झूठा वायदा। Make hollow promises and speak hollow words and speaking things with no substance. झूठे शब्द या खोखले बातें करना या ऐसी बातें करना जिसके पीछे कोई मकसद या उद्देश्य नहीं है। When this pandemic began, I had to buy a
हाउसहोल्ड आइटम फ्रॉम द शॉप। और जब ये कोविड का समय शुरू हुआ, मुझे एक घरेलू सामान जो है बाजार से खरीदना था। So I went to this shop, this dealer, and I found this product, and it was good. And so he said there is an offer. If you buy in a particular bank's credit card, you can get some money back, and also you can pay in installments with 0% interest. और जब मैं खरीदने गया, तब वो दुकानदार ने मुझसे कहा कि अगर आप इस बैंक के क्रेडिट कार्ड के द्वारा खरीदते हो तो आपको एक खास विशेष छूट मिलेगी और आप ईएमआई भी आप उस पर कुछ ब्याज नहीं देना पड़ेगा। तो ऐसा एक उसने मेरे सामने रखा, एक ऑफर रखा। I found that is a great offer and because I was saving few thousands of rupees. और मुझे लगा ये तो बहुत अच्छा है मेरे लिए क्योंकि मेरे कई हजार रुपए बच रहे थे। So we struck the deal and I bought the product. और फिर हमने लेन देन पे जो है हमने सौदा पक्का किया और मैंने वो सामान खरीद लिया। That item came to my home. After a month, I received this statement from the bank. और वो सामान मेरे घर पे आया और एक महीने बाद मुझे बैंक से स्टेटमेंट आया। And to my surprise, I found along with the EMI and the installment, there was an interest for that EMI. और जब बैंक का स्टेटमेंट आया तो मुझे चकित करने वाली बात ये थी कि वो EMI के साथ जो है ब्याज भी लगाया गया था। I called up the dealer and I said, hey, what is this? You said there is no interest in it. और मैंने दुकानदार को तुरंत कॉल लगा के पूछा कि आपने तो मुझसे कहा था कि इस पे कोई ब्याज नहीं लगेगा। He said, maybe that's a mistake from the bank. We will repay it. और उसने कहा शायद ये बैंक की तरफ से गलती है, हम इस रकम को जो है आपके खाते में वापस लौटा देंगे। The second month the same thing happened, again interest. और दूसरे महीने में भी यही हुआ, वापस ब्याज काटा गया। Third month again interest. और तीसरे महीने में ब्याज काटा गया। I called up the dealer. मैंने वापस उस दुकानदार को कॉल किया। And he, after some days, he called me back and said that money will be paid back to you. और कुछ दिनों के बाद उसने कॉल लौटा के मुझसे बताया कि वो रकम जो है आपके खाते में वापस आ जाएगा, आप निश्चिंत रहिए। Six months, the statement came. In all the statements, I had to pay the interest. और छह महीने तक ये चलते रहा और हर एक महीने के स्टेटमेंट में, बैंक के खाते के स्टेटमेंट में मेरे ब्याज जो है काटा गया। So I paid the whole amount that was promised, but I never got the cash back which they promised. Neither I got a 0% interest. तो मैंने वो सामान का पूरा दाम तो चुका दिया, परंतु जो उन्होंने बोला था दुकानदार ने कि ब्याज नहीं लगेगा, मुझे ब्याज भी देना पड़ा। और दूसरा जो उन्होंने कहा कि मेरे खाते में कुछ कैशबैक पैसे आ जाएंगे, वो भी आज तक नहीं आए। They could not keep their promise. वो तो अपने वायदे को निभा नहीं पाए। That's a big jumla. वो मेरे लिए एक बड़ा जुमला था। That is the world, and world is continuously giving so many jumlas like this upon people. और वो है दुनिया, और दुनिया में जो है हम देखते हैं बहुत से ऐसे जुमलों को लोगों के ऊपर फेंका जाता है, लोगों को ऐसे दिलासा दिलाया जाता है। The best jumlas are given by our politicians. और सबसे बेहतर जुमले जो है हमारे नेता देते हैं हमें। I don't want to go into that. और मैं उस पे जाना नहीं चाहता। Our God does not throw just jumlas upon people. और हमारा परमेश्वर जुमले या झूठे वायदे हमारे ऊपर नहीं रखता। The Bible says like this. बाइबल इस प्रकार कहती है। God is not a man that he should lie. परमेश्वर एक मनुष्य नहीं कि वो झूठ बोले। Or son of man that he should change his mind. या परमेश्वर का पुत्र कि वो जो है अपने वाक वचन को बदले। Has he said, will he not do it? क्या अगर उसने कहा है वो नहीं करेगा? Or has he spoken and will he not fulfill it? या अगर उसने कुछ कहा है क्या उसे पूरी नहीं करेगा? God fulfills all the promises which he has mentioned or said to his people. परमेश्वर अपने हर एक वायदा को पूरी करता है जो उसने अपने लोगों को दिया। It might take time, but he will definitely fulfill his word. शायद वायदे को पूरा होने में समय लगेगा, परंतु जरूर परमेश्वर अपने वायदा को पूरा करेगा। Many thousands of years ago, God made a promise that I will redeem mankind. I will save mankind, the whole human race who are dead in their sins. कई हजारों साल पहले परमेश्वर ने एक वायदा किया कि वो मनुष्य जाति, मानव जाति को अपने पापों से उद्धार देगा। God created man for fellowship with him. परमेश्वर ने मनुष्य को रचा ताकि मनुष्य परमेश्वर के साथ संगति कर पाए। That man can enjoy God and God also have pleasure
इन फेलोशिपिंग विद मैन, ताकि परमेश्वर और मनुष्य आपस में संगति में आनंद मनाए. बट सिन डिवाइडेड दिस वंडरफुल रिलेशनशिप. परंतु इस अद्भुत संबंध के बीच में जो है पाप का दरार आ गया. एंड गॉड ऑलवेज वांटेड टू ब्रिंग बैक मैन इनटू फेलोशिप विद गॉड. और परमेश्वर हमेशा इच्छुक था कि मनुष्य को वापस लौट के ले आए, ताकि मनुष्य परमेश्वर के साथ संगति कर पाए. सो दिस प्रॉमिस वाज गिवन मेनी थाउजेंड्स ऑफ इयर्स बिफोर. तो ये वायदा कई हजारों साल पहले दिया गया था. बट 2000 इयर्स बिफोर, परंतु 2000 साल पहले गॉड फुलफिल दैट प्रॉमिस. परमेश्वर ने इस वायदे को पूरा किया. हाउ डिड ही फुलफिल दैट प्रॉमिस? उसने उस वायदे को कैसे पूरा किया? बाय गिविंग अस जीसस क्राइस्ट हिज सन फॉर अस ऑन दिस अर्थ. परमेश्वर ने वायदे को पूरा किया अपने इकलौते पुत्र यीशु मसीह को पृथ्वी पर हमारे बीच में भेज के. दिस इज द अनाउंसमेंट बाय द एंजल्स ऑन द डे व्हेन जीसस वाज बोर्न ऑन दिस अर्थ. और यही है वो शुभ संदेश और समाचार जो स्वर्गदूतों ने परमेश्वर जिस दिन परमेश्वर ने जन्म लिया उन्होंने ऐलान किया. दिस इज व्हाट दे सेड, फॉर अनटू यू बोर्न दिस डे इन द सिटी ऑफ डेविड इज अ सेवियर. और ये कहा गया है कि दाऊद के नगर में तुम्हारे लिए एक उद्धारकर्ता जन्मा है और यही यीशु मसीह प्रभु है. ही इज क्राइस्ट द लॉर्ड. वो मसीह प्रभु है. That's the promise which God made and he fulfilled it in the time that he ordained. और वो वायदा परमेश्वर ने किया था और परमेश्वर ने नियुक्त समय में उस वायदे को पूरा किया. Let me just explain a little bit more from another passage from the Bible. और मैं एक दूसरे अध्याय से जो है थोड़ा इसका स्पष्टीकरण करता हूं ताकि आप समझ पाए. दिस इज इन फिलिपियंस चैप्टर 2 वर्सेस 6 टू 11. और ये फिलिपियों की पत्री के दूसरे अध्याय के छठे आयत से 11वें आयत में. Who, though he was in the form of God, who is this who? Jesus Christ. और पौलुस फिलिपियों की पत्री में इस प्रकार कहता है, जिसने परमेश्वर के स्वरूप में होकर. He did not count equality with God a thing to be grasped. परमेश्वर के तुल्य होने को अपने वश में न रखा उसने. But emptied himself by taking a form of a servant. परंतु उसने एक दास का स्वरूप धारण किया. Being born in the likeness of man. और मनुष्य के समानता में पैदा हुआ. What is Paul saying? पौलुस क्या कह रहा है? God, he took the form of a man. परमेश्वर ने मनुष्य का स्वरूप लिया. Who is God? परमेश्वर कौन है? Jesus Christ. यीशु मसीह. He took the form of man and was born into this world 2000 years before in the form of a child. और परमेश्वर यीशु मसीह ने मनुष्य का स्वरूप लेकर 2000 साल पहले वो पृथ्वी पर जन्मा. That's what the world remembers and celebrates at Christmas. और क्रिसमस के दिन इस दिन पर दुनिया इसी बात को जो है ऐलान करती है और जश्न मनाती है. That's not the end of the message. परंतु संदेश वहां पे समाप्त नहीं होता. And being found in the human form, he humbled himself by becoming obedient to the point of death, even to the death of the cross. और मनुष्य की समानता को धारण करके जो है उसने दास का वो दास का स्वरूप धारण किया और उसने आप उसने अपने आप को नम्र किया, इतना नम्र किया कि वो क्रूस पर अपने जीवन को बलिदान करने के लिए भी तैयार हुआ. Now, why did Jesus die for us on the cross? अब यीशु मसीह हमारे लिए क्रूस पर क्यों मरे? Yeah, to bring salvation, he had to do that. हमारे उद्धार के लिए मसीह यीशु को यह करना अनिवार्य था. बिकॉज ऑफ सिन वी हैड गॉन अवे फ्रॉम गॉड. पाप की वजह से हम परमेश्वर से बहुत दूर हो गए. And sin had a penalty. और पाप का एक दंड था. The penalty is death. और पाप का दंड है मृत्यु. Jesus took that death on behalf of the man. He took it upon himself. और परमेश्वर यीशु ने उस पाप के दंड को अपने ऊपर ले लिया. So that it doesn't have to come upon us now. ताकि वो दंड का सहना हमें ना पड़े. Death is not a physical death. It is an eternal separation from God. और ये मृत्यु एक मनुष्य के तौर तरीके के अनुसार जीवन की मृत्यु नहीं परंतु एक आत्मिक मृत्यु है. God didn't want man to be eternally separated from a God. और परमेश्वर नहीं चाहता था कि जो है परमेश्वर और मनुष्य के बीच में ये दरार बनी रहे. God loves us so much. क्योंकि परमेश्वर हमसे इतना प्रेम करता है. He gave his son Jesus Christ for us. और परमेश्वर ने अपने पुत्र यीशु मसीह को हमारे लिए. Not only he was born on this earth, but he died for us on the cross. वो केवल इस दुनिया में जन्मा ही नहीं परंतु हमारे लिए क्रूस पर मरा भी. And his death on the cross has now opened the door, opened the way for us to come back to God. और परमेश्वर के इस क्रूस के मृत्यु के द्वारा हमारे लिए दरवाजा खुल गया है कि हम लौट के परमेश्वर की ओर आ पाए. And Paul says in verse 9, therefore God has highly exalted him and bestowed on him the name
That is above every other name. और इसलिए 9वें आयत में पौलुस कहता है, इस कारण परमेश्वर ने उसको अति महान भी किया और उसको वो नाम दिया है जो सब नामों में श्रेष्ठ है. Death was not the end of Jesus. He is God. He rose again on the third day from the death and he is alive. He is with God in the heavens. और मृत्यु परमेश्वर की कहानी का अंत नहीं था, परंतु मृत्यु के बाद तीसरे दिन परमेश्वर यीशु मसीह जी उठे और आज भी वो जीवित है. His name is above every other name. उसका नाम सब नामों से श्रेष्ठ है. Every name that you can think of which is great and popular and so awesome and mighty, past, present and the future, he's above all other names. और हर एक नाम जो आपको लगता है बड़ा है, महान है, बीते हुए कल में, आज, आने वाले कल में, उस हर एक नाम से श्रेष्ठ नाम है यीशु मसीह का नाम. And Paul says so that at the name of Jesus every knee shall bow in heaven and earth and under the earth and every tongue will confess that Jesus is Lord to the glory of God the Father. और पौलुस इसलिए कहता है कि स्वर्ग में और पृथ्वी पर और पृथ्वी के नीचे वो हर एक नाम जो है वो सब यीशु के नाम पर घुटने टिके. God fulfilled his promise. परमेश्वर ने अपने वायदे को पूरा किया. By sending his son Jesus into this world. उसने अपने पुत्र यीशु को दुनिया में भेज के. God fulfilled his promise to reconcile man back to God. और परमेश्वर ने वायदा पूरा किया ताकि मनुष्य और परमेश्वर के बीच में एक मेल मिलाप हो. Now this promise is given to all of us. और ये वायदा हम सब के लिए है. This is not a jumla. और ये कोई जुमला है, झूठा वायदा नहीं. This is true and reality. Many thousands and millions of people have experienced it. और ये वास्तविकता है और हजारों सैकड़ों लोगों ने इस वास्तविकता को अनुभव किया है. We have experienced it. हमने अनुभव किया. Many who are hearing experienced it. आप में से बहुत लोगों ने जो मेरे आवाज को सुन रहे हैं, आपने सुना. The salvation of God, you have experienced it in your life. आपने परमेश्वर के उद्धार को अपने जीवन में स्वयं स्वीकार किया है और जाना है. What does this promise offer to us? और ये क्या है वायदा जो हमें दिया गया है? What do we receive in Jesus Christ? हम मसीह यीशु में क्या प्राप्त करते हैं? We receive joy in our sorrows. और हमारे दुख के अवसर में हम परमेश्वर के आनंद को पाते हैं. Beauty in ashes. और राख में से हम सुंदरता को अनुभव करते हैं. Peace in pain. और शांति को दर्द के अवसर. Freedom from bondages. और हर एक बंधुआई से आजादी. Healing from sicknesses and diseases. हर एक बीमारी से छुटकारा और चंगाई. So many things is offered in one package which is called Jesus Christ. और इतनी सारी बातें हमें मिली है इस एक वरदान यानी कि एक प्रतिज्ञा वो यीशु मसीह की. Of course we will receive light in the darkness. और जरूर हमें अंधेरे में ज्योति मिलेगा. All these promises are in one package. और ये सारे वायदे जो है एक पैकेज में उपलब्ध. Jesus Christ. यीशु मसीह. 2 Corinthians chapter 1 verse 20, this is what Paul says, that God will fulfill all his promises because all the promises of God find their yes in Jesus Christ. और पौलुस दूसरे कुरिन्थियों की पत्री में कहता है, परमेश्वर अपने सारे वायदों को पूरी करेगा क्योंकि परमेश्वर की जितनी प्रतिज्ञाएं हैं वे सब उसी में हां के साथ है. You cannot separate promise from Christ. और आप परमेश्वर के वायदे और परमेश्वर के बीच में दरार नहीं ला सकते. You receive Jesus Christ, you receive all promises. अगर आप यीशु मसीह को अपनाते हैं तो आप यीशु मसीह के वायदे को भी अपनाते हैं. Because God said all promises are yes in Jesus Christ. क्योंकि परमेश्वर ने कहा सारी प्रतिज्ञाएं हां है मसीह यीशु में. When a person comes in relationship with Jesus Christ, all these promises which God has said becomes real for him. और एक व्यक्ति जब परमेश्वर के साथ संबंध में शुरू कर लेता है तब ये सारी प्रतिज्ञाएं उसके जीवन में वास्तविकता और सच बन जाती है. There was a wealthy man and his son who loved to collect rare pictures and very popular pictures from all across the world. और एक धनी मनुष्य और उसका बेटा था, उन्हें जो है ऐसे बहुमूल्य चित्र इकट्ठा करने का शौक था. They had the famous paintings across the world like Picasso and Raphael and many other popular paintings. और ऐसे बहुत से बहुमूल्य चित्रों को जो है उन्होंने इकट्ठा किया दुनिया के श्रेष्ठ ऐसे लोगों के द्वारा बनाए गए, जैसे कि पिकासो, वैन गॉग, ऐसे बहुत से महान लोगों के द्वारा. Often they would sit and just look at these pictures and enjoy this beautiful artwork. और कई बार अक्सर जो है वो घंटों घंटों तक इन तस्वीरों को, चित्रों को देखते थे और इसके सुंदरता को जो है वो उसका आनंद उठाते थे. But when the Vietnam War came, the son had to go for war. परंतु जब वियतनाम का युद्ध आया, उनके इस धनी मनुष्य के पुत्र को
युद्ध के लिए जाना पड़ा। The son was a brave soldier. उनका बेटा एक साहसी सैनिक था। He had rescued so many wounded soldiers also. और बहुत से ऐसे जख्मी सैनिकों को उसने बचाया भी। So one day he and his comrade, his friend, they were fighting in the battlefield. और एक दिन वो और उसके साथ जो बाकी सैनिक है वो युद्ध भूमि में लड़ाई कर रहे थे। His friend was shot with the enemy's bullet. और उसके दोस्त, उसके सहकर्मी सैनिक को जो है दुश्मन से जो है उसे गोली खाना पड़ा। He was severely wounded. और उसके दोस्त को बहुत बहुत बुरा चोट लगा। He picked up his friend and was taking him to a safer place. और उसने अपने दोस्त को उठा लिया और उसको वो सुरक्षित स्थान ले जा रहा था। While he was being taken, enemy's bullet came and hit him on his heart. और जब वो अपने दोस्त को उठा के ले जा रहा था तभी जो है दुश्मन के गोली ने उसके अंदर घुस गया, उसको चोटिल कर दिया। The son died instantly. और उसका बेटा, उस धनी मनुष्य का बेटा तुरंत मर गया। After some days, this news came to the father. कुछ दिनों के बाद उसके पिता के पास ये समाचार पहुंचा। Father was so sad and began to cry for days together. और उसका पिता बहुत सा दुखी और शोकित था और कई दिनों तक वो रोता रहा। After a month or so, there was a knock on his door. एक महीने के बाद करीब उसके घर के दरवाजे पे एक खटखटाने की आवाज सुनाई गई। The father opened the door and found this young man, a strange person. और उसके पिता ने दरवाजा खोला और उसने एक ऐसे मनुष्य को देखा जिसको उसने पहले नहीं देखा था। The young man said, "Sir, we have not seen each other, but I've heard about you from your son." और उस जवान ने कहा, मैंने आपको कभी देखा नहीं है, परंतु आपके बारे में मैंने बहुत कुछ सुना है आपके बेटे के द्वारा। I was there with your son when he died. और मैं आपके बेटे के साथ था जब उसे गोली लगी और वो जो है अपना जान खो बैठा। So he explained so many things about his son. और उसने बहुत से, उस जवान व्यक्ति ने अपने उसके बेटे के बारे में बहुत सी ऐसी बातें कही उसके पिता से। Finally he said that he died because he was saving my life. और उसने कहा, आपका बेटा मरा क्योंकि वो मेरी जिंदगी को बचा रहा था। Enemy's bullet came and hit him. और उस समय जब वो मुझे बचा रहा था तभी शत्रु का, दुश्मन का गोली जो है ने उसे मार गिराया। So I thought I will come and see you and pay a visit to you. और इसलिए मुझे लगा ये उचित है कि मैं आऊं, आपसे मिलूं और आपको ये बात बताऊं। And before he was going, he handed over a big packet that was with him. और जाने के पहले उसने जो है एक बहुत ऐसा एक पैकेट उस पिताजी के हाथ में थमा दिया। The father opened that packet. और उस पिताजी ने वो पैकेट को खोला। Looked at that beautiful picture. और उसने एक बहुत सुंदर ऐसा चित्र को देखा। It was a painting of his son. और वो एक चित्र था, उसके बेटे का एक चित्र बनाया गया था। The young man said, "Sir, your son has often told me about your love for paintings, and this is not a great painting. I'm not a good painter, but I've done my best to paint your son." और उस जवान ने कहा कि आपके बेटे ने अक्सर हमें बताया था कि आप कितने शौकीन हैं चित्रों के प्रति। मैं एक बहुत अच्छा चित्रकार तो नहीं हूँ, पर जितना मैं कर पाया उतना मैंने आपके बेटे का चित्र बनाया, जितना मेरी क्षमता थी उतनी मैंने सारा मेहनत लगा के बना दिया। Father is still looking at the picture. और उसका पिता उस चित्र को देख रहा था। Tears were rolling down from his cheeks. उनके आंखों से आंसू आ रही थी। And for after some time, the young man went back. और कुछ समय के बाद वो जवान व्यक्ति जो है लौट के चले गया। The father hung that portrait in their living room in a main place where everybody can see. और उसके पिता ने उस चित्र को अपने घर के ऐसे जगह पे रखा जहां पे सारे लोग जो घर के अंदर प्रवेश करते हैं वो उसे देख पाए। So when the visitors come, they would look at this picture and they would ask, "Who is this?" और जब लोग आते थे उस घर में, वो उस चित्र को देखकर पूछते थे कि ये कौन है? After a few months, the father died. और कुछ महीनों के बाद जो है वो पिता भी गुजर गए। And all his paintings, the precious one which worth millions of rupees, was put on auction. और वो जब गुजर गए तभी सारे वो बहुमूल्य चित्र जो करोड़ों करोड़ों के जिनके मूल्य था उन सब को जो है नीलामी में रखा गया। The day of auction came. और नीलामी का दिन आया। So many people came to buy this famous paintings. और बहुत से लोग आए ये मशहूर मशहूर चित्रों को खरीदने के लिए। Auction started. और नीलामी शुरू हुई। And he said, "We are going to start the bidding now." और उसने कहा, अभी हम बोली शुरू करने वाले हैं। But the first picture that was brought was the picture of the son. परंतु पहला चित्र जो लाया गया वो उसके बेटे का चित्र था। When he put and started the bidding, some people from the back shouted, "Get away with this! We want to skip this. Go to the famous ones." और जब उसने बोली शुरू करी,
तब नीलामकर्ता के ऊपर कुछ लोगों ने पीछे से चिल्लाया कि ये चित्र को हटा दो, हम मशहूर चित्रों के बारे में बोली लगाना चाहते हैं। Auctioneer said, "No, I am told to bid this one first." परंतु नीलामकर्ता ने कहा, नहीं, मुझे पहले इस चित्र को नीलाम पे लगाना है। Then we will think about the other paintings. फिर हम बाकी चित्रों की ओर जाएंगे। So he put again on his podium and said, and put pounded his gavel on that podium and said, "Let us start the bidding." और फिर उसने वापस उस चित्र को वहां पे रखा और कहा कि बोली अभी शुरू की जाए। $100 और $100। After silence, he said, $200. कुछ समय के बाद उसने कहा $200। Nobody was saying anything. कोई भी बोली नहीं लगा रहा था। Again, people shouted, "Come on, get rid of this, bid the other paintings." और किसी ने पीछे से चिल्लाया, हटाओ इस चित्र को, मशहूर चित्रों को ले आओ, हम उसकी बोली लगाने के लिए यहाँ पे आए हैं। But the auctioneer was persisting, "No, this must be sold first." परंतु नीलामकर्ता ने छोड़ा नहीं, उसने कहा नहीं, पहले इस चित्र को नीलाम करना है। Nobody was bidding for it. किसी ने भी बोली नहीं लगाई। Finally, after some time, an old man from the back. आखिरकार जो है कुछ समय के बाद एक वरिष्ठ व्यक्ति ने पीछे से, वेरी शैबी लुकिंग पर्सन, और उनके देखरेख जो है वो बड़ी अच्छी नहीं थी, he said, "Sir, I will buy that, but I don't have $100, I have $10." उस वरिष्ठ व्यक्ति ने कहा, सर मैं इस पेंटिंग को खरीदूंगा परंतु मेरे पास $100 नहीं, सिर्फ $10 है देने के। Okay, the auctioneer said $10 and he began to bid for that. और फिर जो नीलामकर्ता ने कहा ठीक है $10, बोली लगाना शुरू किया उसने। $20, उसने कहा $20। Nobody is saying anything. कोई भी नीलाम नहीं लगा। Again, people got so angry and they said, "Come on, get rid of it." और लोग गुस्सा होने लगे और कहने लगे हटा दो इस पेंटिंग को। Finally, one man said, "Okay, give this for $10 to him." और आखिरकार किसी ने कहा इस वरिष्ठ व्यक्ति ने जिसने $10 की बोली लगाई है इसको दे दो ये चित्र। So the auctioneer said, $10, one, $10, two, $10, three. और नीलामकर्ता ने कहा $10 एक बार, $10 दो बार, $10 तीन बार। It's gone. बिक गया। The old man came and took that picture of the father's son. और वो वरिष्ठ व्यक्ति आया और उसने उसके चित्र को, उसके बेटे को, बेटे के चित्र को, उस पिता के बेटे को चित्र को ले लिया। And the auctioneer said. और नीलामकर्ता ने कहा, Auction is over. निलाम समाप्त हो गया। People are saying, "What?" लोग कहने लगे क्या? What are you saying? आप क्या बोल रहे हैं? What about the other paintings? बाकी तस्वीरों, बाकी चित्रों के बारे में क्या? We came for that. हम उन पे बोली लगाने आए। We are ready to buy those paintings. हम कितना भी पैसे देके उनको खरीदने के लिए तैयार हैं। Auctioneer said. नीलामकर्ता ने कहा। The father has written a will. और जो है उसके पिता ने जो है जिसके ये चित्र थे उसने जो है वसीयत लिखी है। Whoever buys the son's painting will get all other paintings along with it. और वसीयत में लिखा गया था, जो कोई इस पेंटिंग को, इस चित्र को जो उसके बेटे का है, उसको जो है खरीदता है, उसके साथ उसे सारे चित्र और पेंटिंग मिल जाएंगे। There was a silence in the whole hall. और उस पूरे हॉल में जो है सन्नाटा छा गया। Shocked. सारे लोग जो है चकित हो गए। Old man walked forward again. वरिष्ठ व्यक्ति वापस आगे आया। Auctioneer gave all the paintings to him. और नीलामकर्ता ने सारे चित्रों को उन्हें दे दिया। This old man was the gardener of the this man and the son. और ये वरिष्ठ व्यक्ति जो था, इस व्यक्ति और उसके बेटे के महल का जो है माली था। He said, "I know the son from his childhood, so I thought I will take this picture." In remembrance of him. और इस बगीचे के माली ने कहा, मैं इनके बेटे को जानता था, छोटे से ही जानता था उन्हें, इसलिए मैंने सोचा कि मैं ये तस्वीर, इस चित्र को मैं लेके जाऊंगा। This father kept his promise. इस पिता ने अपने वायदे को निभाया। Our father in heaven kept his promise by giving his son so that we may be saved and along with Jesus we may receive all other blessings. In Christ Jesus. और हमारे स्वर्गीय पिता ने भी अपने वायदे को निभाया और हमें ये मौका दिया कि हम मसीह यीशु को प्राप्त करें और मसीह यीशु के साथ बाकी सारे वायदों को भी प्राप्त करें। The Bible says that we are blessed with all spiritual blessings in the heavenly realms in Christ Jesus.
और परमेश्वर का वचन बाइबल हमें कहता है कि हमें सारे आत्मिक वरदानों से जो है हमें भरपूर और आश्रित किया गया है. Will you receive this greatest promise that God has given to mankind? ये सर्वोत्तम वायदा जो परमेश्वर ने मानव जाति के लिए दिया, क्या इस वायदे को आप अपनाने के लिए तैयार है? That promise is Jesus Christ. वो वायदा है मसीह यीशु. When you receive Jesus, जब आप यीशु को अपनाते हैं, you receive everything that God wants to offer to you. आप उन सब चीजों को भी प्राप्त करते हैं जो परमेश्वर ने वायदा किया कि आपको वो देंगे. If you're listening to me and you feel that I need this gift called Jesus Christ, you can pray a prayer in your heart. और आप अगर मेरे आवाज को सुन रहे हैं और आपको लगता है कि मुझे ये वायदा, ये परमेश्वर का वरदान यीशु मसीह को अपनाना है, तो आप आपके हृदय में प्रार्थना कर सकते हैं. You may be asking, how can I receive this gift? आप शायद पूछ रहे हैं कि मैं कैसे इस तोहफे को मैं प्राप्त करूं? Wherever you are, you can just pray in your heart. आप जहीं कहीं पर हो, आपके हृदय में आप प्रार्थना कर सकते हैं. Lord Jesus, I receive you into my heart. परमेश्वर यीशु, मैं आपको अपने हृदय में स्वीकार करता हूं. Come and save me from the sins of this world. आ और मुझे बचा और मुझे उद्धार दे अपने पापों से. Jesus will come into your heart through his Holy Spirit. और परमेश्वर यीशु मसीह अपने पवित्र आत्मा के द्वारा आपके हृदय में आएंगे. And along with Jesus you receive all of the promises God has promised in Christ Jesus. और मसीह यीशु को अपनाने के साथ जो है मसीह यीशु के सारे वायदों को जो मसीह यीशु में है उनको आप प्राप्त करते हैं. This Christmas be a very different Christmas for you. ये क्रिसमस आपके लिए एक अलग क्रिसमस होगा. That you receive Christ the Lord into your life. ये हो पाए कि आप मसीह यीशु को आपके जीवन में प्राप्त कर पाए. God bless you with his words. परमेश्वर इस वचन से आपको आशीषित करे. Let us pray. आइए हम प्रार्थना करें. Father, we thank you for speaking to us today. पिता, हम धन्यवाद देते हैं हमसे बात करने के लिए. Thank you for this precious, great gift that you've given to us, Jesus Christ. ये बहुमूल्य तोहफा यीशु मसीह जो आपने हमें दिया है, इसके लिए धन्यवाद. Thank you for all the promises that you've given to us in Jesus Christ. उन सारे वायदों के लिए जो आपने हमें मसीह यीशु में दिए हैं, उनके लिए धन्यवाद. And all your promises are yes in Christ Jesus. और आपके सारे वायदे मसीह यीशु में हाँ हैं. Lord, if anyone has received this gift for the first time, I pray that you will speak to them and bless them. पिता, हम प्रार्थना करते हैं कि अगर किसी ने इस तोहफे को पहले बार स्वीकार किया है, तो हम प्रार्थना करते हैं कि आप उनको आशीषित करेंगे. Open their eyes more to see the beauty of this great treasure that you have given to us. और उनके आत्मिक आंखों को खोल ताकि इस खजाने के सौंदर्यता को वो देख पाए. Let them continue to love Jesus Christ. ताकि वो यीशु मसीह से और गहरा प्यार कर सके. I also pray for those people who have received already this gift, Jesus Christ. और हम उनके लिए भी प्रार्थना करते हैं जिन्होंने ये यीशु मसीह को जो है अपना रखा है. And I pray God that they will also grow more and more in love with Jesus. और हम प्रार्थना करते हैं उनके लिए कि वो भी आप में और गहरे प्यार के संबंध में आगे बढ़ पाए. And you will use each one of them, Lord, to bless many who are in this world, especially in a time where there is so much of discouragement, disappointment and brokenness, Lord God. और इस समय में जब दुनिया में इतना निराशा है और सारे लोग दुखी है, बहुत से लोग, हम प्रार्थना करते हैं इन लोगों के द्वारा जिन्होंने मसीह यीशु को अपनाया है, आप जो है इनके जिंदगी में शांति को ले आएंगे. Bless each one of us. हर एक व्यक्ति को आशीषित कीजिए. Let this Christmas be a very special Christmas to all of us as we encounter you in a very special way. ये क्रिसमस हमारे लिए एक अनोखा क्रिसमस हो जब हम जो है आपके साथ हमारा एक मुठभेड़ हो. We give you all the glory and praise unto thy name. हम सारी महिमा और आदर आपको देते हैं. In Jesus name we pray. यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं. Amen. Amen. Thank you, Pastor, for that word. It helped us to reflect on God's promises in our lives. Before we go, we want to remind you that God is a promise keeper, and it is His promise that He will never leave us nor forsake us. जाने से पहले हम आपको याद दिलाना चाहते हैं, परमेश्वर अपने वायदे के प्रति विश्वास योग्य है, और ये परमेश्वर का वायदा है कि वो न हमें कभी छोड़ेगा न त्यागेगा. We wish you all a very blessed Christmas. हम आप सबको बड़े दिन की हार्दिक शुभकामनाएं एक और बार देते हैं.
is. In the name of Jesus, wonderful. It's in the name of Jesus, wonderful. All the world can come to Him and have their sins removed. It's in the name of Jesus, wonderful. It's in the name of Jesus, beautiful. It's in the name of Jesus, beautiful. Son of God and one of us, the lover of our souls. It's in the name of Jesus, beautiful. Eternal King, You will reign forever. We will sing the glory of Your name. Lift it high, all the world see. Your name is all they need. Your name is all we need. It's in the name of Jesus, powerful. It's in the name of Jesus, powerful. Chains are broken when it's broken. Every knee must bow. It's in the name of Jesus, powerful. There is freedom in the name. There's healing in the name. There is power in the name. Salvation in the name. There is life in the name. There is no other name. Jesus. Jesus. Freedom in the name, healing in the name, there is power in the name, salvation in the name, there is life in the name, there is no other name, Jesus. In the name of Jesus, so in me. Is in the name of Jesus, so in me. He's the way, the truth, the life, the only way to God. Is in the name of Jesus, so in me. Life, the only way to God is in the name of Jesus, all we need.